नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर गीता मिश्रा है। मैं कंसल्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट हूँ। अक्सर देखा जाता है जब कोई भी बीमारी लंग्स को इन्वॉल्व करती है या हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्वॉल्व करती है तो पेशेंट लंबे समय तक ये शिकायत करता है कि उसे बार बार छाती में भारीपन लगता है, लंग कंजेशन फील होता है, बार बार खांसी आती है, ऐसा लगता है जैसे कफ जमा है पर वो बाहर नहीं निकाल पा रहा है। इस कंडीशन में फिजियोथेरेपी में काफ़ी सारी टेक्निक्स हैं जिन्हें इस्तेमाल किया जाता है और पेशेंट को आराम दिया जाता है। आज मैं उन्हीं में से एक सबसे बेसिक और सिंपल टिप आपको देने वाली हूँ जो आप घर में इस्तेमाल कर सकते हैं और इस कंडीशन से रिलीफ पा सकते हैं। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखें और इस वीडियो का लाभ उठाएं। इस टेक्निक का नाम है एक्टिव साइकिल ऑफ ब्रीदिंग टेक्निक। एक्टिव साइकिल ऑफ ब्रीदिंग टेक्निक एक 3 फेज का प्रोसेस है जिसमें कई तरीके की ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज इन्वॉल्व होती हैं। तो हम बात करते हैं पहले फेज़ की, ब्रीदिंग कंट्रोल। इसमें दूसरा फेज़ होता है थोरेसिक एक्सपेंशन, इसे हम डायफ्राग्मेटिक ब्रीदिंग भी कहते हैं। और तीसरा फेज़ होता है फोर्स्ड एक्सपिरेशन, इसे हम हफिंग भी कहते हैं। तो जब हम फेज़ 1 की बात करते हैं, दैट इज़ ब्रीदिंग कंट्रोल, इसमें हमें क्या करना है, रिलैक्स्ड ब्रीथ इन एंड रिलैक्स्ड ब्रीथ आउट करना है। इसके लिए हम सबसे पहले कंफर्टेबल पोजीशन लेते हैं। इसमें हमें शोल्डर, नेक और स्पाइन को रिलैक्स रखना है। एक सांस ब्रीद इन करना है स्लोली एंड रिलैक्स। उसके बाद ब्रीद आउट करना है अगेन स्लोली एंड रिलैक्स। इस प्रोसेस में आपका एक हाथ आपके पेट पे होना चाहिए, बेली पे होना चाहिए। जब आप सांस अंदर लें तो आपका पेट फूलना चाहिए और जब आप सांस बाहर छोड़ें तो आपका पेट अंदर जाना चाहिए। इस प्रोसेस में आप बेली मूवमेंट को फोकस करें और आप मेंटली अपने आप को रिलैक्स्ड रखें। इस प्रोसेस को 5 से 6 बार दोहराएं। दूसरा फेज है थोरेसिक एक्सपेंशन। थोरैक्स हम रिब केज को कहते हैं, जो आपका पसलियों का पिंजरा होता है उसे हम थोरैक्स कहते हैं। जब लंग्स फूलते हैं और जब लंग्स पिचकते हैं उनके साथ साथ ये रिब केज भी फैलता है और कम होता है। तो इस फेज़ में थोरेसिक एक्सपेंशन करना है। इसे करने के लिए हमें अगेन रिलैक्स पोजीशन पे बैठना होगा। अपने दोनों हाथों को आपके साइड्स में प्लेस करें, थोरेसिक केज के साइड्स में। उसके बाद आप एक लंबी डीप गहरी सांस लें, कुछ 15 से 20 सेकंड के लिए, 2 से 4 सेकंड होल्ड करें एंड ब्रीद आउट करें मुंह से और कुछ 15 से 20 सेकंड के लिए ही ब्रीद आउट करें। और ध्यान रखें, अगर पेशेंट को कन्वीनियंट है तो इसे आप पर्स लिप के साथ भी ब्रीद आउट कर सकते हैं। थर्ड फेज का नाम है फोर्स्ड एक्सपिरेशन। एक्सपिरेशन मीन्स एक्सहेल करना या ब्रीद आउट करना होता है। इस फेज में हमें क्या करना है, एक डीप गहरी सांस खींचनी है, उसके बाद झटके से या फोर्सफुली सांस को बाहर छोड़ना है। इस प्रोसेस में क्या होता है, जो अंदर आपने कफ को लूज़ किया है पहले और दूसरे फेज से, उस लूजन कफ को आप झटके से सेंटर एयरवे में लाते हैं या मुंह की तरफ लाते हैं, जिससे वो आसानी से बाहर आ जाता है। सो इस फेज को करने के लिए हमें क्या करना है, अगेन एक रिलैक्स पोजीशन पे बैठना है, अपने शोल्डर और स्पाइन को रिलैक्स रखना है। अब नाक से लंबी गहरी सांस ब्रीद इन करनी है और मुंह से एक्सहेल आउट करना है, ब्रीद आउट करना है। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं उम्मीद करती हूँ मेरे पहले वीडियो और इस वीडियो को उपयोग करके आप अपनी ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स को थोड़ा कम कर पाएंगे और आपकी ब्रीदिंग इजी हो जाएगी। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको इनसे भी ज़्यादा कोई परेशानी हो या ब्रीदिंग से रिलेटेड कोई और इश्यूज़ हों और इन दोनों एक्सरसाइजेज से आपको फ़ायदा नहीं हो रहा हो, तो आप अपने नियर बाय कंसल्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें और अपने लिए एक इंडिविजुअलाइज्ड रिजीम तैयार करवाएं, जिससे आपको बहुत जल्दी बहुत आराम होगा। थैंक यू एंड स्टे फिट, स्टे हेल्थी।